how are you all? I hope you all are good and fine. Okay, so today I'm going to start your class 6 science chapter 4. As you know, it's going on videos. Okay, so sorting material into groups, explanation part 2. So in part 1, what we have learned? Sorting of material. It means sorting of materials matlab object around us, and we have taken many objects, and see objects kisse banti hain. So wo sari cheeze maine explain ki thi. In this video I explain more about properties of material. It means properties of material ke bare mein main explain karungi. To properties matlab uski kitni properties hoti hain, support hardness, appearance, okay, wo kaisa dikhta hai, like this. So let's start your properties of material. One video is there. This is your second part of this chapter, properties of materials. Properties of materials is given in this chapter, so you have to understand each and everything properties of materials. So have you ever wondered why a tumbler is not made with a piece of cloth? Okay, recall our experiments with pieces of cloth in chapter 3. We have made a one chart in chapter 3, fabric chart we made now. So also keep in your mind that we generally use a tumbler to keep a liquid. Okay, you can see in this picture, I'll show you here student. Therefore it would not be silly and if we were to make a tumbler out of clothes. Figure 4.2, see, this is a tumbler. Okay, using a cloth tumbler, जिसे हम लोग यूज़ करते हैं क्लोथ को, उसके अंदर फिर वाटर फील करते हैं तो वाटर बाहर जाता है या नहीं. तो इट्स ए टम्बलर. टम्बलर इज ग्लास, प्लास्टिक, मेटल और अदर सच मटेरियल्स दैट विल होल्ड वाटर. ओके, व्हाट वी नीड फॉर टम्बलर, या ग्लास या फिर प्लास्टिक या मेटल या फिर अदर मटेरियल का यूज़ करते हैं टू होल्ड द वाटर. सिमिलरली इट वुड नॉट बी wise to use paper like materials for cooking vessels. Similarly it would not be wise to use paper like materials for cooking vessels. Okay, so इसी तरह हम लोग ध्यान में रख के वो paper का जो material use करते हैं ना, like a paper like material for cooking vessels के लिए. Okay, so this type of हम लोग देख सकते हैं कि ये जो हम लोग use कर रहे हैं tumbler, क्या है इसमें. We see then that we choose a material to make an object depending on its property and its purpose for which the object is used to. See everyone, कि we choose a material to make an object. हम एक material को choose करते हैं कुछ object बनाने के लिए. So depend किस कर करता है, उसकी property पर depend करता है. So here we'll talk about that property, because property is very important to make any object. So and purpose for which the object is to be used. पहले तो हमें ये पता होना चाहिए कि वो ऑब्जेक्ट किस में यूज़ हो रहा है. सो व्हाट आर द प्रॉपर्टीज़ ऑफ मटेरियल्स दैट वुड बी इम्पोर्टेंट फॉर देयर यूजेस. सो सम प्रॉपर्टीज़ आर डिस्कस हियर. कुछ प्रॉपर्टीज़ यहाँ पर डिस्कस की हुई हैं जिसके आपको पता चलता है कि कुछ भी मटेरियल बनाने के लिए सबसे पहले हमें ये जानना ज़रूरी है कि उसकी प्रॉपर्टी क्या है. सी अपीयरेंस, उसका जो दिखावा है, अपीयरेंस कैसा होना चाहिए पहले तो हमें वो पता होना चाहिए. ओके, अपीयरेंस कैसा है वो पता होना चाहिए. हाउ मटेरियल यूजुअली लुक डिफरेंट फ्रॉम ईच अदर. मटेरियल्स यूजुअली लुक डिफरेंट फ्रॉम ईच अदर. वुड लुक्स वेरी डिफरेंट फ्रॉम आयरन. आयरन अपीयरेंस डिफरेंट फ्रॉम कॉपर और एल्यूमिनियम. मटेरियल्स आर यूजुअली लुक डिफरेंट. वो मटेरियल पहले तो अलग से दिखना चाहिए एकदम, एंड ईच अदर एक दूसरे से. वुड लुक्स वेरी डिफरेंट फ्रॉम आयरन. जो वुड है वो कैसी दिखती है, आयरन से अलग दिखती है ना. वुड अलग होती है, आयरन अलग होता है. ओके, सो आयरन अपीयर्स ओके डिफरेंट फ्रॉम कॉपर. आयरन अपीयर्स डिफरेंट फ्रॉम कॉपर और एल्यूमिनियम. एट द सेम टाइम हियर मे बी सम सिमिलरिटीज बिटवीन आयरन, कॉपर, एल्यूमिनियम. यहाँ पर कभी कभी कुछ सिमिलरिटीज़ होती हैं जो आयरन के बीच में, कॉपर के बीच में, एल्यूमिनियम के बीच में होती हैं, दैट आर नॉट देयर इन वुड, जो वुड में नहीं होती हैं. फर्स्ट ऑफ ऑल विल डू दिस एक्टिविटी. एक्टिविटी 3 अगर हम करते हैं सपोज, सो वट वी हैव टू डू, फर्स्ट ऑफ ऑल कलेक्ट सम पीसेज ऑफ डिफरेंट मटेरियल्स. पेपर ओके, कार्डबोर्ड, वुड, कॉपर वायर, एल्यूमिनियम शीट, चॉक ऑल्सो यू कैन टेक. फर्स्ट ऑफ ऑल दीज थिंग्स यू हैव टू कलेक्ट. डू एनी ऑफ दीज
अपीयर शाइनी, क्या कोई भी चीज़ आपको शाइनी दिख रही है? सेपरेट द शाइनी मटेरियल इन टू ए ग्रुप, शाइनी मटेरियल को आपको अलग से ग्रुप में सेपरेट कर देना है। अब सेपरेट कैसे करना है सी, नाउ ऑब्जर्व एज द टीचर कट्स ईच मटेरियल इन टू टू पीसेस, लुक एट दी फ्रेशली कट सरफेस 4.3 यू कैन सी इन दिस पिक्चर, 4.3 में आपको दिखाती हूँ, कटिंग पीसेस ऑफ मटेरियल टू सी इफ दे हैव लश्चर। ओके, जो चिकनापन होता है ना, लश्चर टाइप का होता है, उसे कहते हैं लश्चर। ओके, सो हियर डज द फ्रेशली कट सरफेस ऑफ सम ऑफ दीज मटीरियल अपीयर शाइनी एंड इंक्लूड दीज ऑब्जेक्ट्स ऑल्सो इन द ग्रुप ऑफ शाइनी मटीरियल। सो Do you notice such a shine or luster in the other materials? Cut them any way as you can. आप उसको कट करो जैसे आप समझते हो. Repeat this in the class with as many materials as possible. So make list of these without luster. या तो आप luster के साथ की जो चीज़ें हैं उनको include करके एक list बनाओ, या फिर ऐसी कोई list बनाओ जिसमें सारे material include हो जाए. Okay? Instead of cutting, you can rub surface of material. आप उसको कट करने की जगह उसको रब मतलब घिस सकते हो, ओके, उसके सरफेस मटेरियल को. देन सैंड पेपर टू सी इफ इट इज इट हैज़ लश्चर, सैंड पेपर जो होता है उसे देखो इफ इट हैज़ लश्चर. ओके, लश्चर मतलब शाइनी, उसमें होता है चिकना पर लश्चर, मछीलापन कहते हैं उसको. नेक्स्ट पार्ट, materials that have such luster are usually metals. जो luster मतलब जैसे metal होता है वो कितनी जल्दी slip हो जाता है हमारे हाथ से, metal जो होता है, when iron जो luster material होता है उसमें एक लचीलापन होता है. copper, aluminium, gold are examples of metal. Some metals often lose their shine and appear dull because of the action of air, moisture on them. उनके ऊपर जो air होती है moisture होता है उसके according. We therefore notice the luster only on their freshly cut surface. When you visit an iron, okay, iron smith or workshop, to look out for a freshly cut surfaces of metal rolls to see if they have luster. It means, देखो आपको ये पूरा paragraph नहीं समझ में आया होगा, I know, listen carefully. Material जो होता है जिसके पास luster होता है वो usually किससे बनते हैं, metal, iron और copper, aluminium, gold. एग्जाम्पल्स हैं मेटल्स के, लेकिन कुछ मेटल्स ऐसे होते हैं जिनकी शाइनिंग चली जाती है, थोड़े डल दिखाई लेने लगते हैं, ठीक है, क्यों? बिकॉज ऑफ द मॉइस्चर ऑन देम, उस पर नमी आ जाती है इसीलिए. जैसे आयरन पर अगर आप वाटरिंग बहुत टाइम तक डालोगे तो उस पर नमी आ जाएगी, और उस नमी के कारण ना उसका लश्चर कितना बन, जो शाइनिंग कण है ना, लश्चर स्लिपिंग जो पोर्शन होता है वो ख़त्म हो जाता है. नोटिस करोगे लश्चर में ओनली ऑन देयर फ्रेशली कट सरफेस. और फिर हमें किसी आयरन स्मिथ जो आयरन को कट करता है उसके पास जाके ये विजिट करना है. अब देखो हार्डनेस, हार्डनेस क्या होता है, उसका एक प्रॉपर्टी है. अभी हमने किसके बारे में पढ़ा, अपीरेंस के बारे में, उसका अपीरेंस कैसा होता है, उसका साइज शेप कैसा करना चाहिए. नाउ हार्डनेस, हार्ड रखना है मटेरियल या सॉफ्ट रखना है, तो विल डिसाइड. तो इस तरह के अकॉर्डिंग हम लोग कोई भी मटेरियल्स को लेते हैं तो उसको हार्डनेस कितना है उसका ऊपर ध्यान देंगे. ठीक है, व्हेन यू प्रेस डिफरेंट मटेरियल्स विद योर हैंड, आप किसी भी मटेरियल को अपने हैंड से प्रेस करते हो तो क्या आपको अभी उसकी हार्डनेस दिखाई देती है, एकदम टाइट होता है, ठीक है, एकदम आप जैसे चेयर है, टेबल है, वॉट एवर. सो सम ऑफ देम मे बी हार्ड और कंप्रेस वाइल अदर्स कैन बी ईजीली कंप्रेस. अदर्स क्या हो जाते हैं, ईजीली कंप्रेस हो जाते हैं, बल्कि दूसरे जो मटेरियल्स होते हैं वो इजीली कंप्रेस हो जाते हैं. ओके, टेक अ मेटल की एंड ट्राई टू स्क्रैच विद इट. मेटल आपको मेटल की लेनी है, उसको स्क्रैचिंग करना है द सरफेस ऑफ अ पीस, वुड, एल्यूमिनियम, ओके, पीस ऑफ स्टोन, नेल, के कैंडल, चॉक एंड अदर मटेरियल और ऑब्जेक्ट. आपको क्या करना है, सरफेस लेना है, सरफेस एंड पीस ऑफ वुड, लकड़ी का पीस लेना है, एल्यूमिनियम लेना है, पीस ऑफ स्टोन एंड अ नेल, ओके, एंड अ कैंडल, मोमबत्ती भी ले सकते हो, चॉक. सो यू कैन ईजिली स्क्रैच सम मटेरियल. आप कुछ मटेरियल तो ईजिली स्क्रैच कर सकते हो. कैसे, आपको स्क्रैचिंग करने के टाइम पर उसका सॉफ्टनेस, उसके हार्डनेस, ये सब दिखाई देगा. ठीक है, तो ये सारी चीज़ें के अकॉर्डिंग आप क्या कर सकते हो, उसको फ्रेशनेस फील कर सकते हो कि वो सॉफ्ट है, या उसकी हार्डनेस फील कर सकते हो कि या वो हार्ड है.
ओके सो विल यू डू दिस. ये एक्टिविटी बहुत ईजी है, आप आराम से कर सकते हो, बट इसको करने के लिए आपको पहले बहुत सारे मटेरियल्स लेने पड़ेंगे. अंडरस्टूड? कई सारे मटेरियल्स लेने पड़ेंगे. फिर वेल सम कैन नॉट बी स्क्रैच सो ईजिली, द मटेरियल्स विच कैन बी कंप्रेस्ड और स्क्रैच ईजिली आर कॉल्ड सॉफ्ट. ठीक है, उन्हें सॉफ्ट कहा जाता है. ठीक है, एंड एग्जाम्पल कॉटन स्पंज सॉफ्ट वाइल आयरन इज हार्ड. जबकि आयरन तो कितना हार्ड है, उसको इसे प्रेस भी नहीं कर सकते हो आप. चेयर है या कोई भी ऐसी हार्ड चीज़ है जिसको प्रेस नहीं कर सकते हो. ठीक है, हियर इन अपीरियंस मटेरियल, ओके मटेरियल्स कैन हैव डिफरेंट प्रॉपर्टीज लाइक लश्चर, हार्डनेस, बी रफ और स्मूथ. कैन यू थिंक अदर प्रॉपर्टीज दैट डिस्क्राइब द अपीरियंस ऑफ अ मटेरियल? तो आई विल शो यू वन वीडियो, एंड उस वीडियो को देखना इट्स अ कंपल्सरी बिकॉज वो वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट है. आपको ऑब्जेक्ट्स के साथ मैंने आपको उसकी प्रॉपर्टीज़ की एक एक चीज़ एक्टिविटी के साथ एक्सप्लेन की है. और अगर आपने ये वीडियो नहीं देखा देन हियर आई विल आस्क इन जूम लेक्चर वेन एवर देन यू हैव टू गिव आंसर प्रॉपरली. सी प्रॉपर्टीज़ ऑफ मटेरियल, सो वील टॉक अबाउट प्रॉपर्टीज ऑफ मटेरियल वन वीडियो. वन इंटरेस्टिंग वीडियो इज़ दैट हियर फर्स्ट ऑफ ऑल यू हैव टू सी कि वी चूज अ मटेरियल टू मेक एन ऑब्जेक्ट डिपेंडिंग ऑन इट्स प्रॉपर्टी ना, एंड द पर्पज फॉर विच द ऑब्जेक्ट इज टू बी यूज. जिस ऑब्जेक्ट को आप यूज़ करते हो उसका एक स्पेशल पर्पज होता है कि आपको उसको यूज़ क्यों करना है. सपोज यू आर यूजिंग टेबल एंड चेयर, इट मीन्स वॉट फॉर वॉट आप क्यों यूज़ करते हो, बिकॉज ऑफ स्टडी एंड ऑल. ओके, सो डिफरेंट मटेरियल्स हैव डिफरेंट प्रॉपर्टीज सच एज ट्रांसपेरेंसी, स्टेट ऑफ द मटेरियल, सॉल्युबिलिटी एक्सेट्रा. अलग अलग मटेरियल डिफरेंट डिफरेंट प्रॉपर्टीज़ के साथ होते हैं. इट मीन्स एज अ ट्रांसपेरेंसी होती है, उसमें स्टेट ऑफ द मैटर होता है कि लिक्विड स्टेट है या फिर कोई और स्टेट है. इट मीन्स सॉलिड स्टेट या गैसियस स्टेट, ऐसा भी होता है ना मटेरियल का. सो हियर फर्स्ट ऑफ ऑल ट्रांसपेरेंसी का मतलब समझो. व्हाट इज़ द ट्रांसपेरेंसी? ट्रांसपेरेंसी मतलब कि सपोज जनरली वी आर एबल टू सी द थिंग्स क्लियरली थ्रू द क्लियर ग्लास, राइट? सो दिस इज ट्रांसपेरेंसी. विंडो देखो, विंडो पेन ऑफ आर होम्स इन स्पाइट ऑफ ओके द फैक्ट दैट देर इज़ अ ग्लास बिटवीन अस एंड द आउटसाइड वर्ल्ड. हमारे बीच में क्या होता है, एक तो ग्लास होता है, फिर भी हम ट्रांसपेरेंट चीज़ मतलब आपके विंडो के बाहर आप सब चीज़ देख सकते हो. सो दो सब्सटेंसेज और मटेरियल्स थ्रू विच थिंग्स कैन बी सीन आर कॉल्ड ट्रांसपेरेंसी मटेरियल. उन चीज़ों को, उन सब्सटेंस को, उन मटेरियल्स को थ्रू द थिंग्स दैट यू कैन सी सीन आर कॉल्ड ट्रांसपेरेंसी. मतलब आर पार कुछ चीज़ें आप देख सकते हो, उसको हम ट्रांसपेरेंसी कहते हैं. सो अंडरस्टूड अबाउट ट्रांसपेरेंसी? सिमिलरली वी कैन नॉट टेल वॉट इज कैप्ट इन अ क्लोज्ड वुडन बॉक्स. ओके, हम लोग नहीं कह सकते इस वुडन बॉक्स में क्या रखा है. ए कार्डबोर्ड और अ मेटल कंटेनर बाय लुकिंग थ्रू देम. नाउ दो सब्सटेंसेस ऑफ मटेरियल्स, या सब्सटेंस कहो या मटेरियल्स, थ्रू विच थिंग्स कैन नॉट बी सीन आर कॉल ओके ऑपिक्यू मटेरियल. जिसके आर पार आप नहीं देख सकते हो कि उस बॉक्स में क्या है क्या नहीं, उसे ऑपिक्यू मटेरियल कहते हैं. ट्रांसपेरेंट मटेरियल किसे कहते हैं? जिसके आर पार आप देख सकते हो. नाउ ट्रांसपेरेंसी में हियर ओविंग to this reason, okay, owing to this, here shopkeepers usually prefer to keep biscuits, sweets and other eatables in transparent. Why? Transparent container mein kyun rakhte hain? Of glass, so that buyer can easily see these items. Agar jo khareedne wala hai use pata hi nahi chalega ki andar kya hai, to use kaise khareedne ko aap kahoge, theek hai? Aapke mummy papa ko aap poochte ho ki kuch khareed ke lana hai. सो ट्रांसपेरेंट ग्लास की वजह से आप पता चलता है स्वीट्स है या कुछ भी ऐसी चीज़ है जो हम लोग देख के खरीदते हैं. ओके, इफ़ ग्रीन लाइट पैसेज ओके थ्रू ए ट्रांसपेरेंट ऑब्जेक्ट, ग्रीन लाइट पासेज जो होती है, लाइट पास होती है ऑब्जेक्ट्स में, एंड इमर्जिंग लाइट इज़ ग्रीन. सिमिलरली इफ़ इट इज़ रेड पासेज थ्रू अ ट्रांसपेरेंट ऑब्जेक्ट, द इमर्जिंग लाइट इज़ रेड. ओके, तो अगर आप देखते हो कि कोई रेड लाइट है या फिर इमर्जिंग लाइट है, तो उसके बारे में हम लोग एक एक्टिविटी करते हैं. दिस इज़ योर एक्टिविटी. फर्स्ट ऑफ ऑल एक्टिविटी में यू हैव टू अंडरस्टैंड एम एंड कौन से मटेरियल रिक्वायर हैं, प्रोसीड्योर ओके मतलब उसकी प्रोसेस क्या है, ऑब्जर्वेशन क्या किया ओके एंड इन्फरियंस ओके आपने क्या देखा. फर्स्ट ऑफ ऑल यू हैव टू टेक योर एम. आपका एम क्या है, आपको एक्टिविटी क्या करनी है. द एम ऑफ दिस एक्टिविटी इज़ टू नो अबाउट ओके
ट्रांसलेंट मटेरियल्स, फर्स्ट ऑफ ऑल आपके एक एम का पता चला। अब मटेरियल्स का देखो, मटेरियल्स कौन से यूज़ होते हैं, लैब एक्टिविटीज़ आर मटेरियल्स, वाइट पेपर यूज़ किया है, ओके ऑयल यूज़ किया है एंड लाइट बल्ब, थ्री मटेरियल्स आर देयर। ये तीनों मटेरियल्स आप अपने घर में यूज़ करके आप ये एक्टिविटी कर सकते हो। नाउ प्रोसीड, ओके प्रोसीजर मतलब क्या प्रोसेस है। सो प्रोसीड्यूर में है आपका, फर्स्ट ऑफ ऑल टेक अ वाइट पेपर, यू हैव टू टेक वन वाइट पेपर, लुक थ्रू इट टुवर्ड्स लाइट बल्ब, नाउ टेक अ फ्यू ड्रॉप्स ऑफ ऑयल एंड स्प्रेड इट ऑन द शीट ऑफ पेपर, शीट ऑफ पेपर, शीट पर आपने थोड़े से ड्रॉप डालने हैं ऑयल के। नाउ वंस अगेन लुक टुवर्ड्स द लाइट बल्ब थ्रू दैट पोर्शन ऑफ द पेपर ऑन विच द ऑयल हैज़ बीन स्प्रेड, ऑब्जर्व द डिफरेंस इन बोथ केसेस, दोनों केसेस में ऑब्जर्व करो। ऑब्जर्व मतलब ऑब्जर्वेशन, आपने क्या किया। देखो फर्स्ट पिक्चर में देखो आपको ऐसे ही करना है, सेकेंड पिक्चर में भी आपको ऐसे ही करना है। सो वी हैव नोटिस दैट इन द फर्स्ट केस वी कैन नॉट सी द बल्ब थ्रू द वाइट पेपर, बट इन द सेकेंड केस वी आर एबल टू सी द बल्ब थ्रू द ऑयल पेपर। देखो सेकेंड केस में तो हम आराम से देखते हैं, फर्स्ट पिक्चर में आपको नहीं देखने को मिलेगा। अब नाउ इन्फ्लुएंस, ओके क्या दिखा हमने, द मटेरियल थ्रू विच ऑब्जेक्ट्स कैन बी सीन बट नॉट क्लियरली आर नोन एज, ओके ट्रांसलेंट मटेरियल्स, ओके सो आप क्या बोलेंगे, ट्रांसलेंट मटेरियल। इन द सेम वे बटर पेपर, मडी पेपर, ओके सॉरी बटर पेपर एंड मडी वाटर एंड फ्रॉस्टेड ग्लास यूज इन विंडो, स्मोक एंड फॉग आर अदर एग्जाम्पल ऑफ ट्रांसलेंट। ओके हियर सॉलिड लिक्विड गैस, स्टेट ऑफ द मटेरियल, स्टेट ऑफ द मटेरियल में हम देखेंगे सॉलिड लिक्विड एंड गैस। सो सपोज सॉलिड लिक्विड एंड गैस थ्री मटेरियल, इन द प्रीवियस चैप्टर वी हैव स्टडीज ओके रिलेशनशिप बिटवीन आइसक्रीम वाटर, वाटर वेपर एंड विच आर द हियर। फर्स्ट ऑफ ऑल वी नो दैट एज वी हीट आइस, हम आइस को हीट करते हैं, इट्स ए स्टेट कन्वर्ट्स इंटू वाटर, इट्स अ लिक्विड स्टेट एंड इफ यू बॉइल इन कन्वर्ट इंटू वाटर वेपर मतलब गैसियस स्टेट। एज यू नो गैसियस स्टेट इज देयर ऑल्सो, दिस इज एक्टिविटी स्टेट ऑफ द मैटर्स, ओके स्टेट ऑफ द मटेरियल्स। सिमिलरली वॉट हियर वाटर वेपर इज कूल वैन वी गेट बैक वाटर एंड इट इज फर्दर, अगर आप फ्रिज में रखते हो तो वो किस में कन्वर्ट हो जाएगा, सॉलिड में मतलब आइस बन जाएगा। इन द सेम वे सम मटेरियल चेंजेस देयर स्टेट फ्रॉम सॉलिड टू लिक्विड, लिक्विड टू गैस बीइंग हीटेड एंड फ्रॉम गैस टू लिक्विड एंड लिक्विड टू ओके गैसियस, सेम लाइक दैट स्टेट ऑफ मटेरियल्स हम लोग देखते हैं कि दैट इज़ व्हाई वी शॉर्ट मटेरियल्स एज सॉलिड लिक्विड गैसियस बेस्ड ऑन देयर स्टेट एट नॉर्मल टेम्परेचर। ओके हम लोग ये प्रोसेस कर चुके हैं इन द प्रीवियस स्टैंडर्ड। वन मोर एक्टिविटी ऑब्जर्वेशन एंड लर्निंग, activity observation and learning is there we have to do. First of all here one activity aim, you had to find out what is the aim of this activity, is activity ka aim kya hai wo hame pehle dekhna hai, theek hai. Suppose you can see in this picture, in this video candle is there, so activity kya hai, see आपको एक कैंडल लेनी है, टेक अ कैंडल एंड प्लेस इट ऑन द टेबल, उसको आपको टेबल पे रखनी है। सो फर्स्ट ऑफ ऑल कैंडल है क्या, ये कि मतलब जो कैंडल वर्ड है वो डिराइव हुआ है फ्रॉम द लेटिन वर्ड ओके कैंड्रिया मीनिंग द शाइन, इसका मतलब है शाइन करना। ओके कैंड्रिया जो लेटिन वर्ड है, लाइट द कैंडल विद द हेल्प ऑफ बर्निंग मैच स्टिक एंड वेट फॉर सम टाइम, पहले आप उसको कैंडल को जलाओगे अपनी मैच स्टिक से एंड ना होल्ड ए बर्निंग मैच स्टिक इन वन हैंड, ओके अलग हैंड में जो बर्निंग मैस्टिक है वो अपने हाथ में ही पकड़ के रखोगे। बर्निंग मैस्टिक क्लोज टू अ कॉलम ऑफ वाइट स्मोक राइजिंग फ्रॉम विक बट डू नॉट टच द विक विद इट, सी एवरीवन आप उसको फूक मार के पहले बुझा दोगे एंड ऑब्जर्व द चेंजेस, क्या चेंजेस आएगा इसमें ऑब्जर्व करना है बिकॉज आपने वापस से मैस्टिक से उसको बर्न किया है। हियर ऑब्जर्वेशन हमने क्या किया, सी पहले तो हमने मैस्टिक को जलाया, उसको वापस फूक मार के बुझाया, अगेन जलाया, सो वी हैव ऑब्जर्व दैट द कैंडल विक जो उसकी बाती होती है जिस पे आप उसको बर्निंग कर रहे हो कैचेज अ फायर डिस्पाइट बीइंग एट अ डिस्टेंस फ्रॉम द बर्निंग मैस्टिक, मैस्टिक की थोड़ी सी डिस्टेंस से ही उसने फटाफट कैच कर दिया ठीक है फायर को। लर्निंग क्या सीखने मिला इसमें से हमको, कि फ्रॉम दिस एक्टिविटी वी लर्न अ कॉलम दैट वाइट स्मोक राइजिंग, जो वाइट स्मोक राइजिंग होता है ओके वाइट कलर का जो धुआं होता है विक
रिप्रेजेंट करता है कैंडल वैक्स इन द स्टेट ऑफ गैस. कैंडल जो वैक्स होता है, जो गलता है ना वैक्सिंग, वो स्टेट ऑफ गैस में. हैंस वी कैन कंक्लूड दैट मटेरियल ऑल्सो चेंज देयर स्टेट फ्रॉम वन फॉर्म टू अनदर फॉर्म. जो स्टेट में चेंज होता है, ये हमने लर्न किया इसमें से, ये चीज़ सीखी कि मटेरियल जो होता है वो अपना स्टेट चेंज करता है. एक्टिविटी सी हियर, फर्स्ट ऑफ ऑल आइडेंटिफाइंग द स्टेट्स ऑफ मटेरियल्स. ओके, आइडेंटिफाइंग करना है द स्टेट ऑफ मटेरियल्स. हाउ, स्टेट ऑफ मटेरियल को आइडेंटिफाई करने के लिए हम फर्स्ट ऑफ ऑल क्या लेंगे. जनरली वी ऑब्जर्व दैट सर्टेन मटेरियल कैन चेंज देयर शेप अकॉर्डिंग टू द शेप ऑफ द कंटेनर्स एंड दे आर पुट ऑल्सो इन टू वाइट. ओके, वाइल सम रिटेन देयर शेप. ओके, सो फर्स्ट ऑफ ऑल हियर जनरली क्या ऑब्जर्व किया हमने कि जो सर्टेन मटेरियल्स होता है वो अपना शेप चेंज तो करता है, बट क्या आइडेंटिफाई किया कि द मटेरियल विच डू नॉट चेंज देयर शेप आर कॉल्ड सॉलिड्स सच एज वुड, स्टोन, प्लास्टिक ऑब्जेक्ट्स, ओके, ब्रिक, वेजिटेबल एंड सो ऑन. जो अपना स्टेट चेंज नहीं करता वो तो सॉलिड सब्सटेंट होते हैं, वेयर एज जो मटेरियल अपना शेप चेंज करता है वो लिक्विड होते हैं, एज वेल एज मिल्क, कैरोसिन, ऑयल एंड सो ऑन. ओके, जो अपना शेप चेंज कर देते हैं, ठीक है, कंटेनर के अकॉर्डिंग. हियर मटेरियल विच चेंज देयर शेप इज कॉल्ड लिक्विड्स सच एज वाटर, मिल्क, कैरोसिन, ऑयल एंड सो ऑन. ओके, तो आप इस बीकर में दो चीज़ रखी हैं जिसका शेप बदल सकता है. नाउ आइडेंटिफाई द स्टेट्स ऑफ मटेरियल. सपोज के यू हैव थ्री कंटेनर एंड वन मटेरियल इज देयर. सो फर्स्ट ऑफ ऑल आइडेंटिफाई द स्टेट्स ऑफ मटेरियल. हमें उस स्टेट का, जो मटेरियल का के स्टेट है वो देखना है. सिमिलरली वी हैव ऑब्जर्व दैट शुगर टेक्स द शेप ऑफ द कंटेनर. जैसे जैसे जिस कंटेनर में आप शुगर डालोगे, ओके, किसी ग्लास में पॉर करोगे या बाउल में या इन अ कप, तो आप देखोगे क्या ऑब्जर्व करोगे. पहले आपको थ्री कंटेनर लेना है अलग अलग शेप के, और अलग अलग शेप के कंटेनर में आप शुगर या सॉल्ट, ओके, वॉट एवर थिंग्स यू आर टेकिंग, यू कैन पॉर इट इन अ ग्लास, इन अ बाउल, इन अ कप, वन बाई वन. As we know, liquids take the shape of the container. हम जानते हैं कि liquid जो है वो container का shape ले लेता है. So we conclude that sugar is a liquid. Okay, हम सोचते हैं कि हम sugar को क्या करें, liquid. लेकिन but this is wrong. वो liquid नहीं है sugar. Sugar जो है वो liquid तो नहीं है ना. और जो liquid होता है वो किसी container के according अपना shape ऑक्यूपाई कर लेता है, ओके, अपनी स्पेस ऑक्यूपाई कर लेता है, अपने शेप में आ जाता है. सो हमें ये दिख रहा है कि वो सॉल्ट या सॉरी शुगर है, बिकॉज अ सिंगल क्रिस्टल ऑफ शुगर. एक शुगर का क्रिस्टल देखते हो, ओके, जैसे देख, यू कैन सी इन दिस पिक्चर शोज दैट इट सॉलिड, वेयर अ सिंगल ड्रॉप ऑफ वाटर शोज दैट इट इज़ लिक्विड. और सिंगल ड्रॉप ऑफ वाटर इज़ अ लिक्विड एंड दिस इज़ अ क्रिस्टल. मतलब एक देखिए, आपने देखा है कि क्रिस्टल टाइप का एक होता है शुगर. हम लोग शुगर को ना छोटे छोटे क्रिस्टल में देखते हैं, ठीक है, छोटे छोटे टुकड़े में, पीसेस में देखते हैं. वी कैन कंक्लूड दैट शुगर इज़ सॉलिड. हम लोग कंक्लूड करते हैं कि शुगर क्या है, सॉलिड है. शुगर क्या है, सॉलिड है ना, बिकॉज इट्स ए क्रिस्टल टाइप इज़ देयर. और जहाँ पर जो सिंगल ड्रॉप है वाटर का, वो क्या शो ऑफ करता है, लिक्विड. Activity again, observation again and learning again. One activity we have to do first of all. In this activity we learn about activity aim. Activity करने क्या है वो aim हम देखेंगे. See, take a transparent water tub with water. एक transparent water tub लेना है with a water, ठीक है, उस water के साथ transparent tub लेंगे. Now, drop the objects such as stone, a piece of wax, a metal key, plastic ball, leaf, small piece of wood, iron nail and a rupee coin. One by one, सारे materials आप ले सकते हो. In your home, materials are there, सारे materials होंगे. अगर नहीं भी हैं तो you can find out these materials. जो आपको एक बड़े से tub लेना है, transparent tub हो तो it's a nice, okay? पर उस tub में पानी fill करके, water fill करके आपको सारे के सारे material को one by one उसमें डालना है. फर्स्ट ऑफ ऑल स्टोन हम लोग उस टब में डालते हैं. देखो क्या ऑब्जर्व कर रहे हो, स्टोन सिंक हो रहा है या फिर फ्लोट हो रहा है, तैर रहा है या फिर डूब गया है. तो ऑफ कोर्स वो डूब गया है, ओके, सिंक हो गया है. अब वैक्स लिया, वैक्स देखो तैरेगा, ठीक है. मॉम जो होता है, वैक्स मतलब मॉम, जैसे कैंडल होती है ना, उसमें से जो पिघल कर मेल्ट होके निकलता है, डैट इज़ कॉल्ड वैक्स, ओके. तो की लिया, तो अब की में भी क्या हो रहा है, देखो की लेने के बाद भी इसमें दिख रहा है ना आपको प्रॉपरली,
बॉल लिया, क्या फ्लोट हो रहा है और क्या सिंक हो रहा है, वो सारी चीज़ें हम ऑब्जर्व करनी है. ठीक है, अ पीस ऑफ वैक्स वी हैव टू टेक एंड अ मेटल की भी डाली, प्लास्टिक बॉल भी डाल लिया. ठीक है, अब लीफ डालेंगे. लीफ क्या होगा उसमें, फ्लोट ही होगा ऑफकोर्स. लीफ जो लीफ होता है वो बहुत लाइट होता है. एंड स्मॉल पीस ऑफ वुड, आयरन नेल एंड रुपी कॉइन वन बाई वन. ठीक है, सब चीज़ हम लोग वन बाई वन डालेंगे तो हमें क्या दिखेगा, कौन सी चीज़ फ्लोट हो रही है, कौन सी चीज़ ओके सिंक हो रही है. ऑल दिस मटीरियल इट मीन सिंकिंग और फ्लोटिंग इन वाटर. ये एक्टिविटी क्या है कि सिंकिंग और फ्लोटिंग इन वाटर, कौन सी चीज़ सिंक होती है, कौन सी फ्लोट होती है. आयरन नेल भी डाल दिया. अब लास्ट बचा है यहाँ पर कॉइन, रुपी कॉइन या कोई 5 रुपीज़ का कॉइन, आजकल को 10 रुपीज़ का भी कॉइन आता है. अंडरस्टूड? सो वो सारी चीज़ें आप लोग इस तरह से मैंशन कर सकते हो ना. नाउ सी वॉट विल यू ऑब्जर्व, क्या ऑब्जर्व करोगे. तो फर्स्ट ऑफ ऑल हमने जो भी चीज़ें इसमें ऑब्जर्व की हैं उसके बारे में पहले एक साइड में लिखेंगे, टेबल बनाएंगे, सिंकिंग एंड फ्लोटिंग. आप कॉलम भी बना सकते हो. तो आई हैव रिटन हियर कि ऑब्जर्व द चेंजेस. तो सिंकिंग एंड फ्लोटिंग कॉलम यू कैन मेक, अगर कॉलम नहीं बना है तो मटेरियल वाइज यू कैन राइट. रिपीट द सेम एक्टिविटी विद द सॉल्ट वाटर विच एक्सेसिवली सॉल्ट. आप ले सकते हो सॉल्ट वाटर, पानी जो है उसमें सॉल्ट डाल के भी ले सकते हो और वो सॉल्टी होना चाहिए. ठीक है, कैसा होना चाहिए, नमकीन पानी होना चाहिए. ऐसा पानी भी आप ले सकते हो, पर हमने नॉर्मल पानी से किया है. नो विल ऑब्जर्व, ऑब्जर्वेशन में आएगा. ऑब्जर्व क्या किया, सी ऑब्जर्व क्या किया, फर्स्ट ऑफ ऑल हम लोग बताएंगे इसमें. ऑब्जर्व में वी विल ऑब्जर्व दैट अ स्टोन की, आयरन नेल एंड रुपी कॉइन सिंक इन द वाटर. क्या क्या चीज़ें सिंक हुई हैं, की आयरन नेल रुपी कॉइन सिंक इन द वाटर. ठीक है, वेर एज वेल वैक्स प्लास्टिक बॉल स्मॉल पीस ऑफ वुड एंड लीफ फ्लोट इन ऑन सरफेस ऑफ वाटर. स्मेल जो कि स्मॉल जो पीस वुड का है या लीफ है वो सब फ्लोट हो रहे हैं क्योंकि उनका वेट लाइट है और जिसका वेट ज़्यादा हैवी है वो सिंक हो जाते हैं, डूब जाते हैं. ठीक है, ये सारे मटेरियल के बारे में हम ऑब्जर्व कर सकते हैं. ऐसे ही आपके घर में बहुत सारे मटेरियल होंगे एंड यू कैन ऑब्जर्व. तो फर्स्ट ऑफ ऑल दिस ऑब्जर्वेशन विल राइट, आप टेबल भी बना के लिख सकते हो स्टूडेंट. अब है लर्निंग. लर्निंग इन द सेंस हमने क्या लर्न किया इसमें से. ठीक है, लर्निंग इन द सेंस हमने क्या लर्न किया. तो सारे मटेरियल डालने के बाद व्हाट वी लर्न फ्रॉम दिस एक्टिविटी, सी वी कैन कंक्लूड दैट सम मटेरियल इन वन शेप विल सिंक इन वाटर. कुछ मटेरियल एक ही शेप में सिंक करेंगे, ओके डूब जाएंगे, एंड बट फ्लोट ऑन वाटर व्हेन दे आर इन अदर शेप. ओके, जब वाटर में जो फ्लोट हो रहे हैं वो अलग अलग शेप में होंगे. कैसे अलग अलग शेप में कैसे होंगे, वो चीज़ हम लोगों ने लर्न की है यहाँ से. तो हम लोग देखेंगे कि द मटेरियल्स दैट कैन सिंक कैन बी मेड टू फ्लोट. जो मटेरियल है दैट कैन सिंक वो डूब सकता है एंड कैन बी मेड टू फ्लोट. जो डूबा हुआ है उसको तैरने के लायक बना सकते हैं. बट ऑल द मटेरियल्स दैट फ्लोट कैन नॉट मेड टू सिंक. सी कैसे, जो मटेरियल डूब चुका है उसको हम तैर तो सकते हैं बट जो मटेरियल आपका फ्लोट हो रहा है उसको सिंक नहीं कर सकते, उसको डुबा नहीं सकते हैं. ठीक है, सॉल्ट इज अ डेंसर, उसमें सॉल्ट में बहुत डेंसर होता है, घनत्व इतनी ज़्यादा घनत्व होता है कि देन वाटर से ज़्यादा उसका वो होता है घनत्व, जिसे डेंसर कहते हैं. सो इफ़ यू ऐड सॉल्ट टू वाटर रिजल्टिंग सॉल्यूशन इज डेंसर देन अ प्योर वाटर. सो इन सम केसेस ऑब्जेक्ट्स दैट सिंक इन फ्रेश वाटर कैन फ्लोट इन सॉल्ट वाटर. तो जो ऑब्जेक्ट सिंक होती हैं फ्रेश वाटर में, ठीक है, वही फ्लोट होंगी सॉल्ट वाटर में. देखो जो आपकी चीज़ें डूब गई है ना उनको आप सॉल्ट वाटर में डालोगे तो वही चीज़ें अब आपकी तैरने लगेंगी. ओके, सॉल्ट वाटर में, फ्रेश वाटर में जो आपकी चीज़ें डूब गई थी वही चीज़ें. ठीक है, सी सो थैंक यू स्टूडेंट. ओके, थैंक यू एवरी वन, एंड आई होप यू अंडरस्टूड दिस सेकेंड पार्ट ऑफ दिस चैप्टर. एंड प्लीज़ कॉन्सेंट्रेटली रीड योर टेक्स्ट बुक प्रॉपरली, ईच एंड एवरी थिंग इज़ मैंशन इन योर टेक्स्ट बुक. ओके, और ये वीडियो आपको कंपलसरी देखना है बिकॉज इन जूम लेक्चर, अदरवाइज जब स्कूल ओपन होंगे तब मैं ये सारी चीज़ें आपसे पूछने वाली हूँ. अंडरस्टूड? सो टेक केयर ऑफ़ योर सेल्फ.